आज मैं आप लोगों को सबसे खूबसूरत कहानी सुनाऊंगी। ये कहानी है खूबसूरत सी चिड़िया और उसके जंगल की। जंगल की सबसे खूबसूरत चिड़िया का नाम था चंचल। चंचल बहुत ही ज्यादा समझदार थी, सब उसको मानते थे। जब चंचल गाना गाती तो सारा जंगल खुश हो जाता और सारे परिंदे और जानवर उसके आसपास मंडलाने लगते। एक दिन यूं हुआ कि चंचल आप पे बहुत ही ज्यादा पानी की कमी हो रही है। हमारे लिए बहुत मुश्किल हो रही है। देखो सारे परिंदे ही दूसरी तरफ जा रहे हैं हमारा जंगल छोड़कर। हाँ प्यारी दोस्त, मैं देख रही हूँ सारे दरख्त ही सूख गए हैं। एक पत्ता भी नहीं है जो कि हरा हो और पानी तो दूर दूर तक कहीं भी नहीं है। हिम्मत नहीं हारते, देखो हमें मिलकर फैसला करना होगा और हमें भी किसी अच्छी जगह पानी की तलाश के लिए जाना होगा। सबको इकट्ठा करो। यूं उन सब ने ये फैसला किया कि वो जंगल के दूसरी तरफ जाएंगी जहां पर शायद खुशकिसाली नहीं होगी, और उन्होंने ऐसा ही किया। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपना सफर जारी रखा और मुख्तलिफ जगहों से होकर गुजरती गईं। बस चंचल आप भी बस, मैं मजे नहीं उड़ सकती, मेरी तबीयत बहुत खराब, मुझे पानी दीजिए। पानी? अरे मैंने पानी देख लिया है, देखो मैंने पानी देख लिया है। वहाँ पर देखो, वो देखो पानी। मुझे पानी दे दो कोई पानी। चलो पानी पीते हैं। यूं सबने दिल खोल कर पानी पिया और उसमें खूब नहाई और उन्होंने यहीं पर रहने का फैसला कर लिया। देखा दोस्त, हम दोनों ने सबके साथ मिलकर ये फैसला लिया था कि हम वहाँ से यहाँ आ जाएं। देखो यहाँ पे कितनी तितलियाँ हैं और लाल गुलाबी फूल हैं, सेब लगे हुए हैं और बारिशें भी होती हैं। अगर हम मिलकर फैसला करें तो जरूर हर मुश्किल का हल निकल आता है। इस तरह से परेशान होने से किसी भी बात का कोई हल नहीं निकल पाता। समझ रही हो ना? जब भी कोई मुश्किल आ जाए तो सबके साथ मिलकर मशवरा किया जाता है, ना कि दिल छोड़ दिया जाता है। यूं वो सब जंगल में हरे भरे नज़ारों का लुत्फ लेने लगी और यहाँ वहाँ जंगल में घूमती रही। ये सब हुआ था चंचल के एक अक्लमंदाना फैसले से कि उसने सब लोगों को अपने साथ मिलाया और मिलकर फैसला किया। Sana's Dubbing Studio. Subscribe for more videos.